अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल पेप्सी डॉट टेक। तो आज हम अपने नए गेमिंग कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जो कि हमारे पास है V100 मॉडल है इसका। तो ये कुछ उन्होंने लिखा हुआ है, वाटरप्रूफ है और RGB है। तो आइए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। ये कीबोर्ड हमारा, और ये इसके बाद हमारे पास इसका माउस है। ये भी RGB है, फुल बटन है इसके साथ, दो ये बटन है और स्क्रॉल है, इसके ऊपर भी बटन है। तो आइए सेटअप के बाद मिलते हैं। दोस्तों ये देख सकते हैं हमारा सेटअप हो चुका है। तो आप इसकी लाइटिंग देख सकते हैं, मैंने लाइट्स ऑफ कर दी हैं। तो ये आप देख सकते हैं माउस RGB है फुल, इसके साथ भी ये दो बटन है और इसके और जो स्क्रॉल भी है, स्क्रॉल के ऊपर भी एक बटन है। आपको ठीक नज़र नहीं आ रहा होगा। कीबोर्ड आप देख सकते हैं, इसको जो लाइट्स हैं वो आप चेंज कर सकते हैं, बहुत से ऑप्शन हैं इसके। ऑटो भी चेंज होते रहते हैं इसके। थैंक्स फॉर वाचिंग।